तो अपना मिनी स्वराज 855 आगे से थोड़ा खराब लग रहा था क्योंकि यहाँ पास जाली नहीं लगी हुई थी। और हाँ, यहाँ पास हॉर्न के लिए हमें एक स्विच भी लगानी थी और ट्रैक्टर को भी ऑन ऑफ करने के लिए एक स्विच लगानी थी। तो फिर क्या, हमें इसे फटाक से खोलना है और इसके बाद सारे कनेक्शन वगैरह करना है और जाली भी लगाना है। तो जाली अपनी बिल्कुल परफेक्ट कंप्लीट हो चुकी है और अब इसके बाद हमें यहाँ पास स्विच का कनेक्शन करना है। तो स्विच के लिए हमें यहाँ पास पहले से छेद करना पड़ेगा और फिर स्विच को अंदर यहाँ पास लगाना पड़ेगा। इसके बाद हम कनेक्शन करेंगे इसका। तो फटाक से दोनों के छेद करते हैं और दोनों का कनेक्शन कंप्लीट करते हैं। एक स्विच हम ट्रैक्टर को ऑन ऑफ करने के लिए लगा रहे हैं और एक स्विच हम हॉर्न के लिए लगा रहे हैं। तो चलिए गाइस, जब हम चेक करते हैं हमारी जो स्विच है वो वर्क कर रही है या नहीं। तो गाइस, जो अपनी स्विच है वो काफी अच्छे से वर्क कर रही है। हमने हॉर्न के लिए स्विच तो लगा दी थी लेकिन हमारे हॉर्न है वो खराब है, तो हम इसको नए परचेज करेंगे, इसके बाद फिट करेंगे।